जाहिर सी बात है को इंगलिश में क्या कहते हैं और ऐसे ही कुछ और sentences को इंगलिश में कैसे बोला जाता है या आज की इस वीडियो में सीख लेती हैं जाहिर सी बात है को इंगलिश में आप कह सकते हैं obviously या it's obvious या it's evident जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि जाहिर सी बात है कि सूरज पूरे दिन में चमकता है तो आप कह सकते हैं, it's obvious that the sun shines throughout the day या अगर आप ये कहना चाहें कि जाहिर सी बात है कि वह विजे के लिए तयार है तो आप कह सकते हैं, it's evident that he is prepared for victory या अगर आप ये कहना चाहें कि जाहिर सी बात है कि अच्छी बारिश से ये फसल अच्छी होगी तो आप कह सकते हैं, it's obvious that the crop will be good due to the good rainfall अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी, जिसमें आप बिना किसी फालतुबकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें